How are you? I hope you are fit and fine and taking good care of yourself. Today I am going to start part 3 of chapter number 6, Riya's Journey. In part 1 and part 2, we learned Riya and Jia were very excited because they both are going for a trip to Vapi on a train. But Jia fell ill before 2 days. So her family cancelled their tickets and now Riya is going to Vapi. She used an auto and she reached to Gandham railway station. They arrived at Gandham railway station because on 8:55 PM their train was there and their train started from Bhuj railway station. Bhuj is the main station of Kutch. So their train departed from Bhuj station at 7:50 PM and reached Gandham. Somehow they managed to get in and found their seats. And after some time, a TC carrier means a ticket checker, a ticket collector came there and checked their tickets if they were on their proper seat or not. And how can we recognize that also we learned in previous session with the help of ticket collector's uniform and the special badge given him by the railway authorities. So due to this we can recognize the ticket collector. And today we will learn part 3 of this chapter. Let's start with part 3. After 1 hour the train stopped at one station or 1 ghante ke baad train jaakar ek station par ruki. On 10:15 PM the train stopped on one station. I saw it from the window aur maine खिड़की से देखा. S A M K H I Y A D I सांख्याड़ी J U N C T I O N जंक्शन. सांख्याड़ी जंक्शन वॉज रिटन ऑन द स्टेशन. वहां क्या लिखा होता है स्टेशन पर? सांख्याड़ी जंक्शन. सांख्याड़ी जंक्शन वहां स्टेशन पर लिखा हुआ था. आई आस्क्ड माय फादर व्हाई इज द जंक्शन वॉज रिटन आफ्टर द स्टेशन नेम. मैंने मेरे पापा से पूछा कि यहाँ स्टेशन के नाम के पीछे जंक्शन क्यों लिखा है, सांख्याड़ी जंक्शन क्यों लिखा हुआ है. फादर एक्सप्लेन ई एक्स पी एल ए आई एन डी एक्सप्लेन टू मी दैट द स्टेशन एट विच टू और मोर रेलवे ट्रैक्स आर सेपरेटिंग इज कॉल्ड जंक्शन. और एक्सप्लेन मीन्स होता है समझाना. फादर ने मुझे समझाया, उसके पापा ने उसको समझाया. द स्टेशन एट विच टू और मोर रेलवे ट्रैक्स आर सेपरेटिंग, यानी कि ऐसा स्टेशन जहाँ पर से दो या दो से ज्यादा रेलवे ट्रैक, रेलवे ट्रैक मीन्स क्या होता है, रेलवे की पटरियाँ वो सेपरेट होती है. रेलवे की पटरियाँ दो से ज्यादा सेपरेट होती है तो उसे जंक्शन कहा जाता है. फ्रॉम दिस स्टेशन टू रेलवे ट्रैक्स आर सेपरेटिंग, और यहाँ सांख्याड़ी से दो रेलवे ट्रैक सेपरेट होते हैं. On the track on which our train is going is the way to Ahmedabad. और जिस रेलवे ट्रैक पर हमारी ट्रेन चल रही है वो कहाँ का रास्ता है, अहमदाबाद का. And the other goes to Palanpur. और एक ट्रैक पर जिस पर हमारी ट्रेन चल रही है वो अहमदाबाद का रास्ता है और दूसरा ट्रैक कहाँ जाता है, वो पालनपुर जाता है. The train departed after 2-3 minutes. और ट्रेन वहाँ से सांख्याड़ी जंक्शन से रवाना हुई 2-3 मिनट में. Two tracks separated from one another. और दो पटरियाँ एक दूसरे से divide हुई. Here we can see how the tracks are separating from one another. Father showed it to me from the window. और father ने मुझे ये बताया window से कि कैसे railway tracks separate होते हैं. The next, our train left that station. अब हमारे train वो station छोड़ चुकी थी, यानी कि हमारी train सांख्याड़ी station से आगे निकल चुकी थी. I was observing. Observing, O B S E R V I N G. I was observing means I was watching. मैं देख रही थी. The view, V I E W, view means seen. Outside the window, मैं बाहर विंडो के बाहर देख रही थी. बाहर का जो दृश्य था, जो नजारा था, वो देख रही थी. It was looking like white bed sheet spread across and open plain up to far away in a full moon night. और ऐसा लग रहा था, कैसा लग रहा था कि white bedsheet spread across and
ओपन प्लेन यानी कि सफेद चादर, बेडशीट मीन्स होता है चादर, कहाँ बिछी हुई, वो मैदान में सफेद चादर बिछी हुई, ऐसा लगता था उस फुल मून नाइट में, मीन्स उस पूर्णिमा की रात को देखने में। फादर सेड दैट इट इज अ स्मॉल डेजर्ट ऑफ कच्छ, और मेरे पापा ने मुझे बताया कि ये क्या है, ये स्मॉल डेजर्ट मीन्स छोटा रण है कच्छ का, एंड इट इज लुकिंग लाइक व्हाइट बेडशीट बिकॉज ऑफ व्हाइट लेयर ऑफ सॉल्ट ऑन इट। और वो व्हाइट बेडशीट क्यों लगता है, क्योंकि स्मॉल डेजर्ट है कच्छ का, वहां पर उस पर व्हाइट लेयर है सॉल्ट की, यानी कि नमक की एक परत बिछी हुई है उस डेजर्ट में, तो इसलिए कैसा दिखता है, व्हाइट बेडशीट जैसा दिखता है। इन दिस एरिया अगरियाज, अगरियाज मीन सॉल्ट मेकर हु आर हार्वेस्टिंग सॉल्ट, आर हार्वेस्टिंग सॉल्ट बाय मेकिंग सॉल्ट टन, और यहाँ के जो लोग जो जिन्हें अगरिया कहा जाता है, जो सॉल्ट बनाते हैं मीन्स नमक बनाते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो सॉल्ट टन बनाते हैं। सॉल्ट टन मीन्स हियर यू कैन सी अ पूल इन विच दे कैन कलेक्ट सी वॉटर, एंड वेन इट एवेपरेट द वॉटर, द सी वॉटर एवेपरेट देन दे कैन गेट सॉल्ट, एंड दे आर कलेक्टिंग द सॉल्ट इन द बिग हिप्स। सो इन दिस एरिया अगरियाज आर हार्वेस्टिंग सॉल्ट बाय मेकिंग सॉल्ट टन, यहाँ पर यानी अगरियाज जो लोग नमक बनाते हैं वो सॉल्ट टन मीन्स एक यानी क्यूबिक शेप में वो अलग अलग पूल्स बनाते हैं जिसमें वाटर कलेक्ट करते हैं सी वाटर, और जब यानी कि गर्मी पड़ती है ड्यू टू हीट द वाटर इज इवेपरेटिंग, यानी कि वो सी वाटर इवेपरेट हो जाता है, देन दे कलेक्ट सॉल्ट, और यानी उसके बाद वो सॉल्ट कलेक्ट करते हैं। देयर वी कैन ऑल्सो सी वेरी बिग हीप ऑफ सॉल्ट, और वहाँ हमने क्या देखा, हमने ऊंचे ऊंचे सॉल्ट के ढेर भी देखे। द ट्रेन वॉज मूविंग फास्ट, अब ट्रेन फास्ट चल रही थी मीन्स तेज चल रही थी, समथिंग लाइक अ ब्रिज वॉज सीन इन अ फैंट लाइट ऑफ मून, एफ ए आई एन टी फैंट, फैंट मीन्स लो हल्का, यानी मून के हल्की लाइट में मीन्स चांद की हल्की लाइट में कुछ ब्रिज जैसा मीन्स पुल जैसा दिख रहा था, बी आर आई डी जी ई ब्रिज, ब्रिज मीन्स पुल, देयर वॉज लाइट ऑफ व्हीकल्स ऑन इट, और उस पर व्हीकल्स की लाइट पड़ रही थी, जो व्हीकल्स वहां से पास हो रहे थे उनकी लाइट पड़ रही थी। व्हाइल वी वर क्रॉसिंग द ब्रिज आई आस्क्ड माय फादर, जब हम लोग ब्रिज क्रॉस कर रहे थे मीन्स वो पुल क्रॉस कर रहे थे, तो मैंने अपने फादर से पूछा विच इज दिस ब्रिज, ये कौन सा पुल है, ब्रिज मीन्स पुल, दिस इज सूरजबारी ब्रिज, एस यू आर ए जे बी ए आर आई सूरजबारी, बी आर आई डी जी डी जी ई सूरजबारी ब्रिज, ये कौन सा पुल है, सूरजबारी ब्रिज, ही रिप्लाई, उन्होंने जवाब दिया, इट इज नोन एज द एंट्रेंस ऑफ कच्छ, ई एन टी आर ए एन सी ई एंट्रेंस, एंट्रेंस मीन्स होता है प्रवेश द्वार, तो उन्होंने बताया कि ये सूरजबारी ब्रिज ये क्या है, कच्छ का एंट्रेंस है, मीन्स अगर कच्छ जाना है तो सूरजबारी ब्रिज होकर ही जा सकते हैं। ही सेड दैट वेन दिस ब्रिज वॉज नॉट देयर ऑल द ट्रेन्स ऑफ अहमदाबाद यूज टू गो वाया पालनपुर, उन्होंने बताया कि जब ये ब्रिज नहीं था तब अहमदाबाद की सभी ट्रेनों को कहाँ होकर जाना पड़ता था, पालनपुर होकर आना पड़ता था, वाया मीन्स थ्रू फ्रॉम, दैट यूज टू टेक मच टाइम, और उससे काफी टाइम भी लगता था, और यानी अहमदाबाद की सारी ट्रेनों को पालनपुर होकर आना पड़ता था, जिससे ज्यादा टाइम भी बिगड़ता था, ज्यादा टाइम भी लेती थी ट्रेन। Immediately I asked my father. Immediately means quickly. Immediately means foreign, means तुरंत. I asked my father, यानी मैंने मेरे पापा से पूछा. Who is telling this? Riya. Riya बताती है कि मैंने अपने पापा से पूछा. We had seen two separate railway tracks. Separate means divided. हमने पहले दो railway tracks, यानी railway की पटरियां divide होते हुए देखी थी, अलग होते हुए देखी थी. Before that was the way to पालनपुर right, उसमें से यानी एक वे एक रास्ता कहा जाता था पालनपुर, ठीक है ना, फादर सेड यस फ्रॉम दैट रूट ओनली ट्रेन वॉज गोइंग,
route route means way, यानी उसी रास्ते से पहले ट्रेन जाती थी. It was 11 at night, रात के 11 बज रहे थे. So father told us to sleep, तो पापा ने हमसे सोने को कहा. Mother spread out bed sheet on our seat. Spread, S-P-R-E-A-D, spread out means फैलाना, बिछाना. And B-E-S-H-E-E-T, bed sheet means चादर. On our seat, seat means berth, जो हमारी बैठक होती है ना ट्रेन में, उसे सीट कहते हैं, B-E-R-T-H, berth. तो मदर ने क्या किया, उन्होंने हमारी सीट पर बेडशीट बिछा ली. ऑल द पैसेंजर्स वर आल्सो गोइंग टू स्लीप, और सभी पैसेंजर्स भी सोने जा रहे थे. देयर वाज अ टॉयलेट फैसिलिटी इन द ट्रेन, यानी ट्रेन में टॉयलेट फैसिलिटी भी थी, मीन शौचालय भी था. आई वेंट टू टॉयलेट विद माई मदर एंड देन टिप, और रिया उसकी मदर के साथ टॉयलेट गई और सो गई. I hope you understood what I told you in this video. Remaining part of this chapter we will learn in next session. Thank you and have a nice day.